मर्द। बेटा देखो, हम सब बहुत थके हुए हैं, प्लीज मेरी जान दरवाजा खोल दो ना आप। मर्द, तुम्हारे बाबा चले गए हैं बेटा, खोलो दरवाजा। अब तुम्हें अपने बाबा से बात करने की कोई जरूरत नहीं है, प्लीज। अलीना, चलो बेटा, प्लीज दरवाजा खोलो। बेटा मैं आपसे बात नहीं करूंगा, मैं सिर्फ अम्मी से बात करूंगा।